इसके अलावा अगर आपको जानवरों से मेरी तरह बहुत ज़्यादा प्यार है तो आप अपने ट्रिप में ऐड कर सकते हैं टाइगर किंगडम, जहां वो आपको टाइगर्स के पास ले जाते हैं। आप उनके साथ पिक क्लिक करा सकते हैं, उनको टच कर सकते हैं, उनकी पूंछ पकड़ सकते हैं, उनके ऊपर सो सकते हैं और फाइनली वो आपको खा सकते हैं। नहीं, वो दिल्ली नहीं है, वहाँ पर टाइगर्स की बहुत केयर की जाती है, उन्हें टाइम से खिलाया जाता है और वो बहुत सालों से इंसानों के टच में हैं, तो उनको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वो आप लोगों को अटैक नहीं करते टाइगर्स, जब तक आप उनके साथ कोई कुंडा कांडी ना करें। इसके अलावा आप एलिफेंट जंगल सफारी जा सकते हैं, जो कि एक बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस साबित होगा। आई वुड पर्सनली से कि अर्ली मॉर्निंग वाला ट्रिप लेना, नींद जरूर खराब होगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, लेकिन दोपहर वाले ट्रिप के अंदर आप धूप से परेशान हो जाएंगे और एंजॉय नहीं कर पाएंगे। वेल, एलिफेंट जंगल सफारी में आपको उनको अपने हाथ से फ्रूट खिलाने का मौका मिलेगा। उनको खुद बनाना छील के खाते हुए देखने का मौका मिलेगा। She is really smart. आप उनके साथ मड स्पा लेंगे, जो कि बाय द वे बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं। उन पे मिट्टी रब करना, उनको पूरा गंदा करना एंड फाइनली उनके साथ स्विमिंग पूल में जाके एंजॉय करना, जो कि बहुत ही मजेदार था। एंड अगर आपके टाइम किसी हाथी को मस्ती चढ़ गई तो वो आपको बताएगा कि होली कैसे खेलते हैं पानी से। तो ये कुछ टिप्स हैं जो आपके फुकेट के ट्रिप को और बेटर बना सकती है। व्हीकल रेंट पे लेना, सनसेट व्यू पॉइंट, बिग बुद्धा और ओल्ड फुकेट टाउन जाना, फीफी आइलैंड या जेम्स पॉइंट आइलैंड जाना, एलिफेंट जंगल सफारी जाना और अगर आप में जोर है तो टाइगर किंगडम जाना। फीफी आइलैंड, जेम्स बॉन्ड आइलैंड और एलिफेंट जंगल सफारी की बुकिंग आपको एक दिन पहले करानी पड़ेगी, क्योंकि उनकी कार आती है आपको अर्ली मॉर्निंग होटल से पिक करने के लिए। बाकी सब आप सेम डे भी प्लान करके कर सकते हैं। बस यहाँ से अपने ट्रिप का कुछ भी बुक करा के ना जाएं, होटल जरूर बुक कराएं और उनकी बुकिंग कंफर्मेशन लें, क्योंकि रूम्स की अवेलेबिलिटी की बहुत दिक्कत आ सकती है। मेडिकल इंश्योरेंस जरूर करा के जाएं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो सकता है वहाँ पे। एंड डोंट बुक एनीथिंग एल्स फ्रॉम हेयर, कॉज वहाँ बहुत ज़्यादा बार्गेनिंग होती है एंड यू डोंट नो कि वहाँ की एक्चुअल रेट्स आपको क्या मिल सकती है। यस, फुकेट के अंदर आप स्टे ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा करने के लिए प्लान मत कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर रिलैक्स करना और सनसेट का मज़ा लेना, बीच पे बैठ के बियर पीना बहुत एंजॉयबल होता है। I mean, मैंने नहीं पी, मैं तो लोगों को देखा, मैं तो नारियल पानी पी रहा था। मैं और मेरा चिल्ड नारियल पानी। आई होप ये वीडियो आपके काम आए। अगर आप थाईलैंड का ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो बेस्ट ऑफ लक गाइस, हैव एन अमेजिंग जर्नी। और अगर प्लान नहीं कर रहे तो प्लीज प्लान करो यार, क्या कर रहे हो। आई मीन, थाईलैंड इज अ वेरी ब्यूटीफुल प्लेस और जिंदगी में एक बार थाईलैंड जरूर जाना और सब कुछ करके आना, सब कुछ। ओ ये